तो गाइस अपने साथ है हीरो की एक्सट्रीम 250R। ये देख सकते हैं बाइक, फ्रंट से जो है काफ़ी अमेजिंग लुक है इसका। क्यों ना हो, क्योंकि इसमें मिल जाता है आपको 110 सेक्शन का सुपर वाइड टायर। रेडियल नहीं मिलता आगे, लेकिन पीछे रेडियल मिलता है। अगर बात करिए यहाँ पे सस्पेंशन की तो 43 mm के यूएसडी सस्पेंशन मिल जाते हैं। कंप्लीट एलईडी हेडलैम्प है, मतलब फ्रंट से लेकर रेयर तक ये लगा लो ऑल एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है। साथ में डिजिटल कंसोल देखने को मिलता है कुछ इस तरीके का। ये चेक करो यहाँ पे, मतलब इतनी ज़्यादा इसकी ब्राइट रोशनी रहने वाली, इसकी वजह से आपको क्या है सनलाइट कितनी पड़ जाए इसके ऊपर, आपको हर एक डिटेल जो है विजिबल होने वाली बहुत प्यार से। तो आज की वीडियो में हम इसका जो है ना एक रॉ जो वीडियो निकालने वाला है, जिसमें हम ये देखेंगे कि ये जो बाइक है फर्स्ट गियर, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ एंड सिक्स गियर में जो है कैसा साउंड करती है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसका, मतलब न्यूट्रल पे है बाइक मेरी, और सुनते हैं इसकी आवाज़। तो ये आवाज़ जो सुन रहे हैं आप विदाउट एक्सीलेटर आइडल कंडीशन पर रहने वाली है। बाइक जो है आरपीएम 1200 आरपीएम पर रहने वाला है इसका अभी आइडल कंडीशन। ये है आवाज़, सुन लीजिए। ठीक है जी, देते हैं एक्सीलेटर एंड सुनते हैं एग्जॉस्ट नोट। तो लगभग तो 11,000 आरपीएम पे जो है ना हिट कर रहा है। जो बातें काफ़ी अमेजिंग, साउंड आपने सुन लिया है, एक बार और सुन लो। ठीक है जी, आई होप आपको साउंड अच्छा लगा होगा, इसका एग्जॉस्ट नोट अच्छा लगा होगा। अब चलते हैं, अब सुनते हैं हर एक गियर की आवाज़ कि किस तरीके से बाइक जो है दहाड़ रही है। वाओ यार वाओ, उम्मीद करता हूँ मेरा माइक्रोफोन अच्छे से कवर कर पा रहा होगा। बाइक की आवाज़ बहुत प्यारी है भाई, वाह। वाह भाई वाह, बहुत अच्छा साउंड था भाई, बहुत अच्छा साउंड था, बहुत अच्छा साउंड था। मतलब मैं जितनी बार बहुत अच्छा बोलूँ उतना कम है। आपको कैसा लगा इसका साउंड बताना मुझे कमेंट सेक्शन में।